हे गाइस, सो आप लोग सोच रहे होंगे कि इसको क्या हो गया, आज के व्लॉग में इसने कुछ बोला ही नहीं। वो बिकॉज़ मैंने ना अभी कुछ दिन पहले ही किसी का व्लॉग देखा था। मतलब बहुत से मैंने देखे थे व्लॉग्स जिसमें ना वो लोग बोलते नहीं थे, सिर्फ कैप्शंस लिखे आते थे। तो मैंने कहा चलो मैं भी ट्राई करती हूँ। फिर जब मैं दिल्ली, और आज मैंने सोचा कि आज ही ट्राई करूँगी, क्योंकि आज सुबह सुबह जा रहे थे तो सुबह सुबह ज़्यादा कोई बोलता भी नहीं है, तो कार में भी शांति रहती थी। और फिर जब हम लोग एम्स गए तो वहाँ भी शांति थी, और मतलब दिल्ली में भी शांति रही थी। सो मैंने सोचा कि वहीं करते हैं। एंड देन फिर मैंने सोचा कि एंड में जो बिल्कुल एंड करूँगी तब मैं बोल लूँगी, बिकॉज़ वरना आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि हो क्या रहा है, एकदम से क्या हुआ ये मेनली व्लॉग जो था वो मैंने ये बनाया था कि मैं मुरादाबाद से पहले दिल्ली गई थी, दिल्ली एम्स, बिकॉज़ मेरी आइज़ का चेकअप होना था, रूटीन चेकअप। एंड देन उसके बाद मैं फिर से मुरादाबाद आई, और फिर उसके बाद बरेली आई। तो वही ये व्लॉग था। एंड यस, मैंने ये ट्राई किया है, क्वाइट व्लॉग बोलेंगे इसे, क्वाइट व्लॉग ही तो बोलेंगे। व्लॉग विद कैप्शन समथिंग, कुछ ऐसा ही बोलेंगे ना। सो मैंने ये बनाने की कोशिश करी, और आई होप कि आप लोग ये कुछ नया इन्जॉय करें। सो होप यू लाइक द वीडियो, रिमेंबर टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, एंड बाय बाय।